Hello kids, I'm Nancy Panchan, your educator and mentor on YouTube. Welcome to High School Education. आज हम क्लास 9 इंग्लिश की पोएम नंबर 1 द रोड नॉट टेकन स्टार्ट करेंगे। द रोड नॉट टेकन रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने लिखी है। ना रॉबर्ट फ्रॉस्ट की अगर आपने पोएम सुनी है तो आपको उतना तो आइडिया होगा कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट की हर एक पोएम में एक रियलिस्टिक थिंग आती है। रॉबर्ट फ्रॉस्ट की हर एक पोएम रियल लाइफ से कनेक्ट कर पाते हैं और वो चीज़ें अंडरस्टैंडेबल होती है। दैट्स व्हाई उसकी हर एक पोएम हर एक स्टैंडर्ड के सिलेबस में होती ही है। जनरली पोएम बच्चों को हार्ड पड़ती है पढ़ने में, बट हम ऐसे पढ़ेंगे कि हमें हार्ड ना पड़े। एग्जाम टाइम में अगर हम पोएम मतलब ना भी पढ़े एक बार तो भी हम क्वेश्चन आंसर इजीली सॉल्व कर पाए। यही यूनिट का फर्स्ट चैप्टर द फन डे है हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं इस प्लेटफॉर्म पे। उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूँगी, so please be engaged and concentrate. Now, about the poet. Robert Frost is an American. Now, poem का title. पोएम का टाइटल द रोड नॉट टेकन वो क्या डिपिक्ट कर रहा है? अब रोड मीन्स रास्ता नहीं दिखाया हुआ पोएम में। रॉबर्ट फ्रॉस्ट की पोएम की यही खासियत होती है, वो जो उसका टाइटल होता है वो हमेशा एक मेटाफर होता है। मेटाफर मीन्स इनडायरेक्ट कंपैरिजन होती है उससे। यहाँ पे रोड एक इनडायरेक्ट कंपैरिजन है। इनडायरेक्ट कंपैरिजन लाइफ की जर्नी की। हर एक इंसान की लाइफ की जर्नी होती है और एक पॉइंट आता है जहाँ पे इंसान को चॉइस करनी होगी या फिर क्या करना है उसे जिंदगी में। वो एक चॉइस आती है लाइफ में। अगर वो चॉइस राइट या रॉन्ग है वो टाइम दिखाता है, बट वो चॉइस लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे रोड वो चॉइस को सिंबलाइज करेगा। पोएट की लाइफ में दो रोड आएगी। वो दो रोड में से पोएट फर्स्ट या सेकंड चूज करने में कंफ्यूज होता है। पोएट को दोनों रोड चूज करना है, बट वो फिर सेकंड चूज करता है। सेकंड चूज करने के बाद भी वो रिग्रेट करता है कि काश वो फर्स्ट चूज कर पाता। बस वही वो ये पोएम में हमें पढ़ना है। नाउ ये समरी मैंने दिखा दी, बट हम तो भी रीड कर लेते हैं। This poem talks about the choices one has to make in life and their consequences. One day, while walking in a wooded area full of trees, the poet comes to a place where he has to decide which road he should take. He starts debating over the choices as he realizes he cannot walk on both. However, he decides to take the second path with the intention of traveling on the first some other time in the future. नाउ हम लाइन टू लाइन ये पोएम पढ़ेंगे। अगर आपको चाहिए हो तो ये पोएम की समरी में शॉर्ट वीडियो में डाल दूंगी, बट अभी हम लाइन टू लाइन पढ़ेंगे ताकि आपकी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग बिल्ड हो। अब ये पोएम के दो थीम्स हैं या फिर दो सब्जेक्ट है, कुछ भी कह सकते हैं। फर्स्ट और इंडिपेंडेंस, वो चॉइस लेने की इंडिपेंडेंस हमें होनी चाहिए। नाउ टू रोड्स डाइवर्ज इन a yellow wood, and sorry I could not travel both. And we one traveler, long I stood, and looked down one as far as I could, to where it bent in and the undergrowth. Now, first line, two roads diverge in a yellow wood. मतलब दो रोड या एक येलो वुड है। वुड मीन्स फॉरेस्ट। दो रोड एक वुड में डाइवर्ज हो रहे हैं। ये हमारे थंबनेल में भी है, ये दो रोड डाइवर्ज हो रहे हैं वुड्स में। तो दो रोड एक वुड में डाइवर्ज हो रहे हैं और पोएट कह रहा है कि सॉरी मैं दोनों को ट्रैवल नहीं कर सकता, मैं कोई भी एक रोड का ट्रैवलर बन सकता हूँ। और उसने वो दोनों रोड देखे, वो दोनों रोड एंड लुक डाउन वन एज फार एज आई कुड। लुक डाउन मतलब सोच रहा है। वो पोएट दोनों रोड को देख रहा है और सोच रहा है कि वो कौन सा रोड चूज करे। अब उसने फर्स्ट रोड देखा, टू वेयर इट बेंट इन एन अंडरग्रोथ। फर्स्ट रोड बहुत ज्यादा अंडरग्रोथ मतलब वहां पे घास बहुत कम है। वो रोड बहुत क्लीन जैसा है। अब हम बहुत कोई रोड पे हम बहुत ज्यादा चले तो वो रोड की ग्रास कम हो जाती है, मतलब वो अंडर ग्रोथ में चला जाता है। तो यहाँ पे फर्स्ट रोड बहुत फ्रीक्वेंटली यूज दिखाया हुआ है। नाउ then took the other as just as fair and having perhaps the better claim because it was grassy and wanted wear, though as for that the passing there had warned them really about the same. अब उसने पोएट ने दूसरा रोड लिया। दूसरा रोड उसने ऐसे लिया, क्यों लिया? और उसको बेटर ऑप्शन भी लगा। उसने दूसरा रोड चूज किया क्योंकि वो ग्रासी था और उसको यूज होने की जरूरत थी। वांटेड वेयर मीन्स उसको यूज होने की बहुत जरूरत थी। वो एकदम नए जैसा था।
इसलिए पोएट ने कहा कि शायद ये बेटर क्लेम हो सकता है, ये बेटर चॉइस हो सकती है। पर उसने जब वो रोड पे स्टार्ट मतलब चलना स्टार्ट किया, तब उसको पता चला कि वो दोनों रोड थे तो सेम ही, बट उसकी नजरिया का फर्क था। Now, and both that morning equally lay in leaves, no steps had trodden black. Oh, I kept the first for another day, yet knowing how way leads on to way, I doubted if I should ever come back. Now, and both that morning equally. अब वो सुबह दोनों रोड सेम थे, क्योंकि दोनों रोड्स पे जो लीव्स गिरी थी, वो दोनों लीव्स दोनों रोड्स की लीव फ्रेश थी एकदम, दोनों रोड्स की लीव ग्रीन थी। कोई चला नहीं था, अगर कोई चला होता दोनों रोड में से एक भी रोड पे, तो लीव्स ब्लैक हो गई होती। तो पोएट सोच रहा था कि दोनों रोड्स की लीव सेम है, मतलब कोई नहीं चला, बट तो भी वो सेकंड रोड लेता है। और वो सोचते हैं कि वो दूसरा फर्स्ट रोड है, वो कभी और दिन आएगा और वो रोड चलेगा। बट फिर वो सोचता है कि जिंदगी में ऐसा दिन आने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि जिंदगी हमें ऐसे रोड पे ले जाती है जहाँ से नेवर टर्न, मतलब पीछे नहीं मुड़ सकते हम देख के। एक के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी मुश्किलें आती ही रहती हैं। तो वो सोचता है कि वो कभी वापस नहीं आ पाएगा फर्स्ट रोड पे, तो उसको ये चीज का रिग्रेट होता है। Now, I shall be telling this with a sigh, somewhere ages and ages hence. Two roads diverged in the wood, and I took the one less traveled by, and that has made all the difference. अब ये स्टैंडर्ड में पोएट कह रहा है कि बहुत सालों बाद, मतलब समवेयर एजेस एंड एजेस हेंस, बहुत सालों बाद वो एक रिलीफ की सांस ले पाए शायद, कि उसने वो राइट रोड चूज किया, उसने वो रोड चूज किया जो लोगों ने कम ट्रैवल किया था। और अगर वो उसको खुशी में फील होगी, तो बस यही डिसीजन ने उसकी लाइफ में डिफरेंस पैदा किया है। बस यही स्टैंडर्ड यही दिखा है। बट यहाँ पे अगर हम देखें तो इसको दूसरे वे में देख, हमने पॉजिटिव वे में लिया, बट शायद ये नेगेटिव वे में भी जा सकता है, क्योंकि पोएम में मेंशन नहीं किया है ये। नाउ हम समरी एक साथ पढ़ लेते सब। The speaker describes his position. He has been out for walking in the woods and comes in between the diversion of two roads. He stands there, looking as far down each one as he can see. He would like to try out both, but doubts he could do that. So therefore he continues to look down the road for a long time, trying to make his decision about which road to take. He looked down the first one to where it bent in the undergrowth, and then the second one, and he decided to take the other path because it seemed to have less travel than the first. But then he goes on to say that they actually were very similarly worn. The second one that he took seems less traveled, but as he thinks about it, now he realizes that they were really about the same. Not exactly the same, but only about the same. The third stanza continues with the cogitation about the possible differences between the two roads. He had noticed that the leaves were both fresh fallen on them. Both had not been walked on, but then again claims that maybe he would come back and also walk the first one sometimes. But he doubted he would be able to do that because in life one thing leads to another and time is short. In the poem, the word difference is taken in a positive way, but there is nothing in the poem that suggests that there is a difference signals a positive outcome. The speaker could not offer such information because he has not lived the difference yet. The other word leads to non-discerning readers astray is the word sigh. By taking difference to mean a positive difference, they think that a sigh is one of nostalgic relief. However, a sigh can also mean regret. There is oh dear kind of sigh, but also what a relief kind of sigh. Which one is it? We do not know. If it is a relief sigh, then the difference means the speaker is glad he took the road he did. If it's a regret sigh, then the difference would not be good, and the speaker would be sighing in regret. बस हमने यही सब समझा कि ये दो रोड थे, उसमें से पोएट ने वो वाला रोड लिया जो लेस ट्रैवल था। अब लेस ट्रैवल रोड सिलेक्ट करने के बाद पोएट को अफसोस होता है कि काश उसने फर्स्ट वाला रोड भी ट्रैवल करने को मिलता उसको। और एंड में पोएट कहता है कि वो एक रिलीफ की सांस ले रहा है, बट वो कौन से टाइप की रिलीफ की सांस ले रहा है वो डिस्क्राइब नहीं किया हुआ है। हम उसको पॉजिटिव सेंस में ही लेंगे कि पोएट की चॉइस अच्छी होगी तो उसने जिंदगी में बहुत अच्छा किया होगा।
बट पोएट इस पोएम में ये क्यों डिस्क्राइब नहीं कर रहा कि उसने कौन से टाइप का ये रिलीफ था, क्योंकि उसने अभी वो रोड क्रॉस नहीं किया, अभी वो जर्नी पे है। अब जब तक जर्नी खत्म नहीं होगी तब तक वो आउटकम पे नहीं आ पाएगा। दैट्स व्हाई। नाउ फिगर्स ऑफ स्पीच। हमने लास्ट लेक्चर में फिगर्स ऑफ स्पीच किया था। अब फिगर्स ऑफ स्पीच करने के बाद आपको हर एक लाइन पढ़ के एक आइडिया आ जाएगा कि हाँ आप कनेक्ट कर पाओगे अगर आपने वो वीडियो देखा हो तो। वो वीडियो की लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में ड्रॉप कर दूंगी। नाउ फर्स्ट लाइन, टू रोड्स डाइवर्ज इन येलो वुड। अब दो रोड्स एक येलो वुड में डाइवर्ज हुए हैं। अब दो रोड्स, यहाँ पे रोड्स, रोड्स मेटाफर है। रोड्स मीन जर्नी लाइफ। एंड मेटानमी, येलो वुड मेटानमी में जाएगा क्योंकि येलो वुड एक पार्ट है जो होल को डिस्क्राइब कर रहा है। येलो वुड एक फॉरेस्ट को डिस्क्राइब कर रहा है। फॉरेस्ट यानी लाइफ। एंड सॉरी आई कुड नॉट ट्रैवल बोथ। नॉट एक नेगेशन आया, दैट्स व्हाई ये लिटोट्स है। And be one traveler. Long I stood and looked down one as far as I could. अब यहाँ पे stood and could राइम हो रहा है। एक ही लाइन में दो चीजें राइम हो रही है, दैट्स माई इंटरनल राइम। एंड दूसरा, ये सेंटेंस में एंड का रिपीटेशन हो रहा है, दैट्स वाई रिपीटेशन। टू वेयर इट बेंट इन द अंडरग्राउंड। अब रोड को इंसान की क्वालिटी दी है। रोड नॉन लिविंग थिंग है बट तो भी उसको अंडर ग्रोथ, कम ग्रो हुआ या फिर बेंट, मुड़ा हुआ, ये दोनों चीज ह्यूमन क्वालिटीज में आती है बट तो भी एक रोड को दी हुई। दैट्स बाय पर्सोनिफिकेशन। नाउ सेकंड स्टैंजा, then took the other as just as fair and having perhaps to be better claim। यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन आएगा। अब यहाँ पे रोड को फेयर कहा है। फेयर मीन्स गोरा। गोरा यहाँ पे इसलिए कहा है क्योंकि वो लेस ट्रैवल्ड, मीन्स वो बहुत क्लीन है। फेयर मीन्स नॉट यूज्ड। ये ह्यूमन क्वालिटी है और ये रोड को दिए, दैट्स व्हाई पर्सोनिफिकेशन एंड हाइपरबोल। यहाँ पे एग्जैगरेट किया है, रोड को फेयर कहा है और ये उसका बेटर क्लेम कहा है, दैट्स व्हाई हाइपरबोल में जाएगा। नाउ सेकंड, बिकॉज इट वाज ग्रासी एंड वांटेड वेयर। अब वांटेड वेयर और ग्रासी सेम चीज। वांटेड वेयर मतलब नॉट यूज और ग्रासी मीन्स भी नॉट यूज। ग्रासी मीन्स बहुत ज्यादा और वांटेड वेयर मीन्स भी बहुत ज्यादा, इसलिए टोटोलॉजी होगा। दो सेम आइडिया के वर्ड्स एक ही लाइन में यूज किए। Now, though as for that passing there had warned them really about the same। यहाँ पे warn them को रोड दिखाया हुआ है एंड यहाँ पे एस साउंड रिपीट हो रहा है। दो as for the from there passing there, यहाँ पे एस साउंड रिपीट हो रहा है और द साउंड भी रिपीट हो रहा है, दैट्स द एलिटरेशन। थर्ड स्टैंजा, and both that morning equally lay in leaves no steps had trodden black। यहाँ पे नो मीन्स लिटोस, नेगेशन आ गया। यहाँ पे एनस्ट्रोफी भी आएगा क्योंकि यहाँ पे सेंटेंस का ओरिएंटेशन चेंज किया। सपोज सेकंड मतलब फर्स्ट सेंटेंस सेकंड लाइन, इन नो लीव्स नो स्टेप हैज ट्रोडन बैक। मतलब ये सेंटेंस दूसरी तरीके से फ्रेम हो सकता है कि नो स्टेप हैड ट्रोडन बैक इन लीव्स, और फर्स्ट पार्ट एंड बोथ दैट मॉर्निंग इक्वली ले इन लीव्स, कि दैट मॉर्निंग बोथ इक्वली ले, मतलब इस सेंटेंस का ओरिएंटेशन चेंज किया हुआ, दैट्स व्हाई एनास्ट्रोफी। Oh, I kept the first for another day, yet knowing how way leads on to way। यहाँ पे रिपीटेशन, फर्स्ट तो वे का रिपीटेशन हो रहा है, एक्सक्लेमेशन यहाँ पे एक्सक्लेमेशन मार्क दिया है और ओ ये साउंड स्ट्रॉन्ग इमोशन दिखा रहा है, और इंटरनल राइम डे एंड वे का। फोर्थ स्टैंजा, I shall be telling this with a sigh। sigh मीन्स यहाँ पे एक टाइप का आवाज हुआ, दैट्स व्हाई ओनोमेटोपिया। ओनोमेटोपिया एक आवाज को डिस्क्राइब करता है और यहाँ पे साई एक आवाज है। समवेयर एजेस एंड एजेस है, यहाँ पे एजेस रिपीट हो रहा है। I took the one less traveled by and that has made all the difference। ये सेंटेंस में एपिग्राम इसलिए है क्योंकि एपिग्राम मीन्स अटेंशन अरेस्ट करना या फिर कुछ इंपॉर्टेंस दिखाना। यहाँ पे ये सेंटेंस में इंपॉर्टेंस दिखा रहा है कि जो रोड से, जो कम ट्रैवल्ड रोड से पोएट गए थे उसने उनकी लाइफ में डिफरेंस क्रिएट किया, वो अपने गोल तक पहुंच गए, दैट्स व्हाई यहाँ पे एपिग्राम है। नाउ दैट्स ऑल फॉर दिस चैप्टर। ये चैप्टर यहाँ पे खत्म हुआ।
टेक्स्ट बुक में कुछ वर्ड मीनिंग्स है, ग्लॉसरी है, बट वो ज़्यादा करने की कोई ज़रूरत नहीं। बट जस्ट रिमेंबर दिस फिगर्स ऑफ स्पीच, ये फिगर्स ऑफ स्पीच बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे 2 मार्क्स का क्वेश्चन बनते ही है। अगर आपकी वो तो फिर पेपर स्टाइल पे डिपेंड होगा, बट मिनिमम 2 क्वेश्चन बनते हैं, उतना आइडिया है। ट्राई टू रिमेंबर द समरी, समरी याद रखने की बहुत कोशिश करना, क्योंकि आप पूरी पोएम की लाइन टू लाइन अगर आपको कोई पूछेगा तो आपको आइडिया नहीं रहेगा। अभी तो आपने समझा है, इसलिए आपको 2-3 दिन याद रहेगा, बट देन आप भूल जाओगे। तो जस्ट समरी याद रखना। तो भी मैं इस चैप्टर की या फिर हर एक चैप्टर की समरी, शॉर्ट समरी जो आप एग्जाम टाइम पे यूज कर पाओ, वो मैं अपलोड करूँगी। बट अभी आप लाइन टू लाइन इस वीडियो से रिफर करते रहना। So that's all. Thank you for today. Please like, share and subscribe the channel and forward it to your friends.